इस वीडियो का रिजल्ट दोस्तों इतना तगड़ा है मैं कह नहीं सकता। दोस्तों आपके फ़ोन को नीचा पकड़ के कुछ इस प्रकार से वीडियो शूट कर लेनी है। उसके बाद किसी अदर ऐप में जाकर इस वीडियो की एडिटिंग करके कलर एडिटिंग कर देनी है। इसके बाद इस वीडियो का रिजल्ट आप देख सकते हो।